ले जी, मेरे बड़े प्यारे भाइयों की फरमाइश आई है कि सोना भाई आपका टार्जन किधर गया है। मेरे भाई टार्जन मेरे पास ही है। इसको मैंने आगे ब्रीड में डाला हुआ था, चीनी के साथ लगाया हुआ था, तो अभी इसका मैंने जोड़ा तोड़ दिया क्योंकि ना मौसम बड़ा अजीब सा है। ये अपना टार्जन है मेरी जान, जिस जिस भाई ने इसका शौक करना कर लें। ये टार्जन है जी माशाल्लाह, ये टार्जन है जी अपना। भाई पूछ रहे थे टार्जन किधर है, ठीक है जी, ये टार्जन है माशाल्लाह से। और एक बड़े प्यारे भाई की फरमाइश आई है, सोना भाई मिठाइयों वाला किधर है। मेरे भाई ये मिठाइयों वाला है, देख लें जी। असल में ना परिंदे आजकल पड़े हैं कुरीज़ में पड़े होने की वजह से ना पर शर झाड़े हुए हैं। कोई सर से गंजा है, कोई गर्दन से, कोई किसके पर पूरे नहीं है, ठीक है जी। ये अपना मिठाइयों वाला जी माशाल्लाह। ये देखिए माशाल्लाह, ये है ओरिजिनल मिठाइयों वाला मेरा कबूतर, ठीक है जी। एक और बड़े प्यारे कबूतर की फरमाइश है आपकी, वो भी पूरी कर देता हूँ। चपड़े कबूतर की तो मैं ज़रा ऊपर बिठा लूँ। ये देखें जी, असल में ना ये ऊपर बिठाने से ना इनकी स्टैंडिंग का अंदाज़ा हो जाता है। ये है जी चपड़ा। भाई पूछ रहे थे आपका जो चपड़ा कबूतर एक आपके केज में फिर रहा होता है वो किधर है। तो असल में ना जब वीडियो बना रहे होते हैं ना तो कुछ परिंदे वीडियो में आ जाते हैं, कुछ परिंदे नहीं आते। ये चपड़ा है जी माशाल्लाह से। तो ये भाइयों ने फरमाइशें की थी, 2-3 भाई थे, सोना भाई चपड़ा भी दिखा दें, मिठाइयों वाला भी दिखा दें, ठीक है जी। उसके अलावा जनाब आपका टार्जन किधर है। भाई टार्जन वो है, टार्जन अपनी छत पे माशाल्लाह बेइंतहा उड़ा है, शामों को रातों को बैठता रहा, ठीक है जी। इसी तरह प्यार दे, मोहब्बत दे। सोना विजन क्लब अकाउंट को फॉलो करें, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें।